वीडियो आज की वीडियो में आपका स्वागत स्वागत है। है। आज हम करने वाले एक्सपेरिमेंट नहीं, आज हम अपने जो प्रॉब्लम सोल्व करने वाले क्या दिक्कत आ चुकी आपके ये बड़ी इतने बड़े साउंड में क्या दिक्कत आ चुकी। आपके अगर साउंड होगा आपके पास इतना बड़ा तो आपको पता ही होगा कि इसमें क्या बजता है, टी से बजता है। और मेरे साउंड में भी आज ये प्रॉब्लम आ चुकी है, तो आज हम मिलकर इस प्रॉब्लम की सॉल्यूशन करेंगे ब्रो। आज इस प्रॉब्लम की जड़ से उसको खत्म करेंगे गाइस। बस इसके लिए आपको चाहिए दिमाग, जो कि इसके पास नहीं है। इसकी एक ऐसी प्रॉब्लम है जिसमें कि ये 2-3 मिनट अच्छे से बजता है, उसके बाद टी ऐसे वो हो जाता है। अभी मैं आपको दिखाऊंगा कर इसको स्टार्ट। नीचे उतार देते हैं। चलो कोई उसमें वहाँ पर टैप पर आ सकना कि जैसे ये टी वो उसको बंद करना ना, मैं कहूँगा तब कर दे, कनेक्ट कर अपना हो गया। अब कोई भी गाना चला, कोई भी इस तरह चला सकता है, बट कुछ भी चला इसको बस हमको टी ऐसे बजाना चला। मैं तेरे को कहूँगा वो कर दे तब करना, कोई भी गाना चलाना ब्रो। ये क्या चला दिया तुमने? ये भी गाना चल रहा है आपके सामने और आप 2 मिनट में देखो इसमें क्या होगा। ऐसी प्रॉब्लम भी आ जाती है आपके साउंड में। आपने देखा कि 2 मिनट अच्छे से चला, उसके बाद इस भाई साहब को हार्ट अटैक आने लगा, तो आप अब इसके हार्ट अटैक को हम खत्म करने वाले। जड़ से तो नहीं होगा, बट इसके लिए एक उपाय है जिससे कि ये पूरा का पूरा खत्म हो जाएगा, कि सारी की सारी चीजें की ये एकदम बेस्ट चलेगा, एकदम बेस्ट, एकदम स्मूथ, एकदम ऐसे जरा भी ऐसे टी की आवाज नहीं आने वाली। और आज मेरे साउंड में ऐसी आवाज आई है, तो आज इसकी आपके भाई ने सॉल्व किए हैं, देखा है मैंने सॉल्व की। अब इसको खोल कर देखें। अबे साले तेरे तो मैंने अब देखते कौन करता है इसके प्रॉब्लम हल। चलो तू ही करना। चलो अब इसके ना मजाक बाद में खोल दे। अब इसके स्क्रू खोलेंगे और ये तो मैं हाथ से खोल दूं। ये मैं भी खुल गया। तेरा तो पोपट हो गया। मैंने 3 स्क्रू हाथों से खोल दिए। पर ये यहाँ पे साइड में था। साइड में ये भी साइड में थे नहीं ब्रो। इसको दे। अब इसको संभाल कर रखना 2-3 मिनट, क्योंकि ये तरीका अगर फेल हुआ तो आपका घर भी ब्लास्ट हो सकता है इसके साथ। मैं आपको बता रहा हूँ। अबे ये सब नहीं होगा। कुछ भी नहीं होगा गाइस, आपको कुछ नहीं होगा। बस खाली लाइट ना होना तो ये अपने ये क्या बोल रहे हैं, समझ आए? चलो अब इसकी प्रॉब्लम को तो इसमें हम इसको खोलेंगे और करते हैं जल्दी वीडियो को स्टार्ट। रेंडे उसको अभी ये मरवाएगा हम। तुमने कहा स्टार्ट? अरे स्टार्ट, इसको प्रॉब्लम सोल्व करनी स्टार्ट करते, जल्दी से करते हैं प्रॉब्लम सोल्व करने की स्टार्ट। अबे रेंडे इसको दोनों को मराएगा ये। अच्छा, भी इसको खोल, इसको कैमरा। ये क्या था? कैमरामैन आजा, दिखो, आजा मेरे बेटे, ले। चलो जल्दी से करते हैं स्टार्ट। गाइस करते इस प्रॉब्लम को सोल्व। आज हम इसको सोल्व करके रहेंगे। क्या करना है हमको? सोल्व
प्रॉब्लम सोल्व करेंगे। चल कैमरा पकड़। आज मैं आपको चल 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 फटाफट चल। आज मैं आपको इसकी अंदर की पार्ट पुर्जा सब कुछ दिखाने वाला हूँ। उसके बारे में आपको बताने भी वाला हूँ कि वो कैसे काम करते हैं और उसके बारे में वगैरह वगैरह। तो चलो वाओ गाइस, गैस ब्यूटीफुल। गैस मैं अगर गलत भी बोल दूँ तो मुझे बताना कमेंट सेक्शन में। वाओ ये देखो, अब मैं आपको बताता हूँ। ये होती है आईसी जो कि हमारे साउंड को ऑपरेट करती है। ये 3 साउंड है तो तीनों के लिए एक एक है। ये देखो 1 2 3 और एक यहाँ पर एक्स्ट्रा भी है। एक्स्ट्रा साउंड को कनेक्ट करना हो तो ये रही गाइस, देखो ब्लैक वाली। और ये क्या है, आधे लोग को यही पता नहीं होता कि ये क्या है। क्या है ये? यही मेन चीज है। अगर आपका साउंड में ये नहीं है तो साउंड को कभी स्टार्ट मत करना, नहीं तो आपका घर भी उड़ सकता है। ये होती है कि अगर यहाँ से बहुत ही ज्यादा वोल्ट आता है, जैसे बिजली में लगाते हैं, तो इस वोल्ट को ये है वो कम करके इसके मुताबिक इसमें जितने वोल्ट चाहिए उतने वोल्ट इसको देते हैं और बाकी वोल्ट को खत्म कर देते हैं। बाकी वोल्ट को यहाँ ये देखो, यहाँ पर कॉपर वायर होती है 2, और यहाँ पर अगर ज़्यादा वोल्ट भी देंगे तो यहाँ पर कम आएगी। इसमें लिमिट होती है कि इतना ही वोल्ट आएगा तो इतना ही आएगा। पर ये आप इसको ट्रांसफॉर्मर में दे वहाँ पर तो ये खत्म ही हो जाएगा। बट ये घर की बिजली में ये बहुत ही जरूरी है गैस, बहुत ज़्यादा। और ये मेन गैस, इसमें आप अपना साउंड जैसे बजता है इसमें, इसके अंदर। और एक होता है ब्लूटूथ, उसमें भी बजता है बट उसमें आप ज़्यादा साउंड कनेक्ट नहीं करते। इसको कहते हैं क्या, नहीं आता, बूफर नहीं, इसको क्या कहते हैं यही याद नहीं, ये मेरे को नहीं याद ब्रो। इसको कहते हैं। अब इसमें ना सिंपल सी प्रॉब्लम है कि इसमें क्या दिक्कत है कि ये जो आईसी वगैरह है, ये देखो ये बहुत ही ज़्यादा हाई लेवल गर्म होती है। और आपके पास अगर पीसी हो तो आपको पता होगा कि किसी चीज़ अगर गर्म हो रही हो तो उसमें क्या लगता है, फैन। पीसी में कितने सारे फैन होते हैं पीसी को ठंडा करने के लिए। तो हमको भी कुछ ऐसा करना है इसके अंदर, इसको ठंडा करना है और बूम प्रॉब्लम सोल्व। तो ठंडा करने के लिए आपको अबे ये पीसी नहीं हो, ये म्यूजिक सिस्टम है गाइस। आप इसको ठंडा करना है यहाँ पर, और इसको भी कर सकते हैं। आपको ऐसी मोटर चाहिए, और ये है, ये नहीं मिलता 5 रुपए का, वो ऐसे घुमाते और वो हवा में उड़ता है, ये है। और एक चाहिए आपको मोटर कोई भी चलेगी, ये ऐसे मोटर होने चाहिए। और ऐसे ये जो वायर है इसको कि गाइस हमारे पास फिलहाल बैटरी नहीं है तो इसमें ही हम आपको चेक करके दिखाएंगे। चलो देखना ले पकड़ता हूँ, देखना। ये देखो अब यहाँ से हवा आ रही है तो ये टाइप से ये कूलिंग का काम करेगा, जिसको कि हमें यहाँ नहीं लगाएंगे क्योंकि ये फिर ऑफ ही नहीं होगा। तो इसके लगाने के लिए एक परफेक्ट जगह है जो है यहाँ पर लगाएंगे। और यहाँ से हमारा अपना वायर निकालेंगे ऐसे, और ये बूम ऐसे इसको हवा देंगे। उसके बाद इस जो वायर है इसको ऐसे लगा देंगे हम, और फिर यहाँ पर तभी ये ऐसे खड़ा हो जाएगा, अच्छे से रह जाएगा। अब इसमें ना हम लोग को टेप का भाई यहाँ पे पड़ी है, देख मेरे मोबाइल के बाजू। चल अब इसको क्या करना है हमको। अब तो आधे से ज्यादा लोग, सभी लोग समझ चुके होंगे कि इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है, क्या दिक्कत आ रही है कि आपके ये जो इतने महंगे साउंड के अंदर। तो एकदम नॉर्मल दिक्कत है। और आप इसमें ये जो ना ये गर्मियों के सीजन में ही ये प्रॉब्लम आपकी आएगी, क्योंकि सर्दियों में तो ये ठंडा हो जाएगा, गर्मियों में ये ठंडा होएगा, बाहर से इसमें हवा आएगी, तब भी ये ठंडा नहीं हो पाएगा। तो इसके लिए हमको एक अलग से कूलिंग लगाना पड़ेगा। इस मोटर इसको ठंडा करते ही रहेगी 24 आवर्स। उसके बाद हम इसको टेस्टिंग करके भी दिखाएंगे अभी के अभी अच्छे से। देखा ना कितना बोल रहा है, मेरे को तो सब ऊपर से जा रहा है। ये माइंड का काम है। इस काम को करने के लिए आपके पास माइंड होना चाहिए। मास्टर माइंड कहते हैं इसको, माइंड होना चाहिए, मास्टर माइंड कहते हैं। हाँ मैं कह दूं कि मैंने ये चीजें यूट्यूब से नहीं देखी, मैंने अपने दिमाग के अंदर सोची और फिर को किया है। अब ये मत कहना कि मैंने यूट्यूब से देखकर आपको बता रहा हूँ, ज्ञान दे रहा हूँ। फ्री का हो गया बे, फ्री का गान
ज्ञान ज्ञान ब्रो ज्ञान। मैं तोतला हूँ। मैं तोता हूँ, तोता। मैं तोता हूँ, मुझे तो गाली दिखती है। चलो अब इसको ना ये से लगाते हैं, जल्दी से लगा कर मिलते हैं तो वीडियो लंबी हो जाएगी बे। गैस हमने इसमें ये जो मोटर इसको ऐसे फिट किया है, आप भी कर सकते हो। ये बहुत ज्यादा हिल रहा है ब्रो, इसके लिए क्या करें हम? ये हिल रहा है इतनी ज्यादा। यहाँ पे एक काम कर, लकड़ी लगा दे ऐसे। ऐसे नहीं, यहाँ पर एक काम करते हैं, यहाँ पर जो वायर होता है ना वो लोखंड का, उसको ना यहाँ पर ऐसे लगा देते हैं ऐसे, चल ताकि ये हिले नहीं। ऐसे अभी 2 मिनट के अंदर ये लेकर आते हैं। अभी इसमें लगाने वाले हैं। बोलना है भाई, बोलना तू। अभी इसके अंदर हम ऐसे वायर लगाएंगे कुछ इस तरीके से, ताकि ये पीछे की साइड उतने ज्यादा मूव ना करे और ये से गिर ना सके। इसके लिए हम लगाने वाले वायर। और आई होप अभी तक आपको मैं जो बोल रहा हूँ वो समझ में आ रहा है। आपको समझ आ गया होगा कि हम क्या करने की कोशिश कर रहे हैं। कोशिश कर ले क्या कर रहे हैं तो आपको समझ में तो आ ही गया होगा। नहीं आया तो मुझे बोलना, मैं आपको बता दूंगा इसकी प्रॉब्लम। समझ में आया क्या? समझ रहे हो दया, कुछ तो गड़बड़ है दया, कुछ तो गड़बड़ है दया। ये रात रात भर किससे बातें करता है? समझ में आया तेरे को? क्या तुम्हारी क्या तुम्हारी एक्स? अच्छा, ये किससे बातें करता है वो बता नहीं सकता, नहीं तो पूरी हिस्ट्री उठ जाएगी बे यार। फैमिली चैलेंज है हमारा, फैमिली यूट्यूब चैनल है। देखो पता इसमें गालियाँ नहीं, वहाँ पर ऊपर वहाँ पर से मारना है हमको। यहाँ पे चल मार ले, उसको रहने दो। क्या बोल रहे तू? ऐसे मारेंगे गाइस। और ये देखो इस साइड की कंप्लीट हो चुकी है। अब इसमें यहाँ पर मारना है एक, जाके ऐसे चिपक जाए इसके साथ। अबे साले इसको ऐसे सीधा रख, नहीं तो हवा ही नहीं जाएगी उससे। थोड़ा सा इसको है ना टेढ़ा कर दे तो इस तरफ। अबे वो सही है विज्ञान में, मैं कर रहा हूँ ना ब्रो। टेढ़ा करने की जरूरत है इसको। अबे ये क्या हो गया? तो ना एक ऐसे होल करना पड़ेगा बीच में। रुक गया, मैं आपको दिखाता। अबे ये सही होगी। फाड़ दी गई इसने। अबे फाड़ तो दी। इसमें ना ऐसे होल करना बहुत ही ज्यादा प्रॉब्लम है। इसमें ना ऐसे हो जाएगा, तू इसमें टच कर। अबे उससे नहीं होगा। इसको ना तो ऐसे दांतों से फाड़ कर तो इसे फाड़ना है। ये देखो यहाँ पर बीच में होल हो चुका है। अब इसका होल हमको इसमें डालना पड़ेगा ऐसे, और ये बूम। अब इसको ऐसे रखेंगे। ऐसी क्या बोल रहे तोतला? तेरी जान मारूंगा मैं। खुद को ही कह रहे। तेरे को कह रहा हूँ मैं। इसने ये क्या बना दिया? अबे ये क्या बना दिया तूने? T20 वर्ल्ड कप है गैस। और ये देख, अब मैं इस मोटर को उठा रहा हूँ तो ये सब कुछ उठ जा रहा है। अबे एक बात, ये वो कौन, रोनाल्डो को कौन सी वाली ट्रॉफी, वो फुटबॉल वाली वही रख रही है। इधर दिखा इसमें खाना बहुत अच्छे से दिख रहा है। देखो अबे उसमें वो तो लगा फैन, ऐसे ही चेक करना है पड़े। नहीं चल रही है। हाँ चल रही है दिखाता हूँ। चल रही, उसको रहने दे। चल अब इसमें ना हम लगाएंगे फैन। क्या लगाना है? फैन, FRNN फैन। अब ये फैन तो इंस्टॉल हो गया। अब इसमें लगाएंगे हम इधर, ये देखो गैस, ये लगाएंगे आपके उसके जितना बड़ा नहीं लगाएंगे हम, इतना बड़ा लगाएंगे। चल लगा हम देख ले। अब इसको ना हमको एक इसमें दिमाग यूज करना पड़ेगा। हमको क्या करना पड़ेगा इसमें गैस, इसका कनेक्शन भी बहुत ज़्यादा आपका ये माइंड खराब कर सकता है। इस दोनों वायर को यहाँ पर लगाएंगे
उसके बाद हम इस वायर को यहाँ पर लगाएंगे, एक यहाँ स्टोर करेंगे, उसके बाद एक यहाँ लगाएंगे, एक यहाँ लगाएंगे, एक यहाँ लगाएंगे, एक यहाँ लगाएंगे, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ। ऐसे हम इसमें वायर स्टोर करेंगे गैस। मैं चेक कर रहा हूँ इसमें ना हमको क्या करना है, रेड में रेड लगाएंगे। रेड गैस आप देख पा रहे हो ये एकदम बढ़िया बन चुका है। अब इसमें क्या करेंगे कि हम ना यहाँ से ठीक यहाँ से वायर लेंगे, के वायर ऐसे देंगे हम। अगर ये बॉल यहाँ पर जहाँ से बॉल आता है वहाँ पर मेरे पास तो उस बॉल ऐसे नहीं है, 4 ही है। तो इसमें ना अब हमको क्या करना है कि इसमें ना अब यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि अब कुछ ध्यान नहीं देना गैस, मैं आपको दिखाता हूँ। गैस अब इसमें हमको क्या करना है, यहाँ पर इसे वायर को कनेक्ट करना है, रेड वाला रेड में, ब्लैक वाला ब्लैक में। ऐसे कर देना है। ये देखो आगे भाई आगे। चलो देखो ये हो गया। तो सिंपल ना इसमें टेप लगा देंगे कि इसकी ये अच्छे से रखने के लिए, और ये से नीचे भी हो जाएगी। उसके बाद ये अपने आप ही ऊपर हो जाएगा। उसका वायर गाइस वहाँ पे बैटरी का भी ऑपरेशन चल रहा है, वो चार्ज पर लगी है ब्रो, वो भी उसका खाना खा रही है। तो इसका ऐसे काटेंगे, फटाफट कर, फटाफट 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 फटाफट। ये देखो 2 पार्ट में डिवाइड करेंगे क्योंकि ये बहुत ही ज्यादा बड़ी है। इसको ऐसे लगा देंगे ब्रो, एकदम अच्छे से इसको लगाना है आपको। जैसे आपको चूना लगा कर गई है वैसे ही आपको इसमें भी लगानी है चूना के जरिए टेप। चलो इसको लगाते हैं। ये देखो ये और ये हो गया ना इंस्टॉल। ये देखो अब इसको ऐसे लगा दिया। अब इसमें ना ये वायर खींच लेंगे, वायर को खींचेंगे फिर यहाँ पर इसको ना, अबे वो अंदर नहीं जाएगा, वो चला जाएगा, नहीं जाएगा, मेरी गारंटी ले ले। मैं कल्लू कालिया बोलता हूँ चला जाएगा। एक तो चला गया, अब दूसरा नहीं आएगा। अब रहने देना भाई, वो अबे उसको फंसाना है। ज्यादा खींचेगा ना तो खींचेगा नहीं ब्रो, उसको फंसा देंगे और फिर इसमें ना टेप ही लगा देना ऐसे करके भाई। रुक गया ना ब्रो, तो भी क्या इतना ये ब्रो ये इतनी बड़ी प्रॉब्लम है, ये दिक्कत है इतनी बड़ी कि आप क्या कहूँ मैं इसके बारे में, कि इतनी बड़ी दिक्कत है कि ये दिक्कत है, इतनी बड़ी दिक्कत है कि इतनी बड़ी दिक्कत है। क्या ये इतनी बड़ी दिक्कत है कि इतनी बड़ी दिक्कत है, ऐसा है। तो इसका ना इस वायर को तुम डिस्प्ले में हो, मैं कहाँ डिस्प्ले पर, अबे डिसिप्लिन मैं कहाँ डिस्प्ले में हूँ। बोल तो क्या कहते हैं उसको, क्या डिप्रेशन में भाई, तुम डिप्रेशन में हो, मैं कहाँ डिस्प्ले पर हूँ। अबे वो बहुत ज्यादा वायर गया था ब्रो, ज्यादा। चलो उल्टा कर दे, फटाफट फटाफट फटाफट। यहाँ पर गया है। और अब इसमें ना इसका बोल्ट लगा दे। एक मेरे को दे, इसमें कितने सारे छेद है, वहाँ पे मैं लगाऊंगा। ये ले तू उसकी जगह। गैस इसमें कितने सारे छेद है, तो इसमें ना एक बोल्ट लगेगा जैसे कि कुछ ऐसे, और इसके ना बोल्ट अच्छे से लगाना, ये टाइट नहीं हो गए। अच्छे से उसको टाइट करना ब्रो, अच्छे से। किससे करूं? किसी से भी कर, तो टाइट कर। वो टाइट ही नहीं होगा, बहुत ज्यादा टाइट मत कर देना। बस इतना हुआ। उसके ना
छेद वो जो यहाँ पर होता है ना वो खराब हो चुका है, इतने ज्यादा टाइट नहीं हो सकते। ज्यादा ये भी हो गया, ये नहीं हुआ, इसकी जगह चेंज करनी पड़ेगी। अगर टाइट नहीं होता तो इसको यहाँ पर लगाएंगे, यहाँ पर हो जाएगा। जल्दी कर देना। ये बहुत ही दिमाग पकाने वाली चीज है ये। इसका बोल्ट लगाना है, इसका बोल्ट ही अलग हिस्सा है, अलग ही दिक्कत में रहता है। अब और भी जाए हमको काम करना है। अब टेस्टिंग की बारी, अब है टेस्टिंग की बारी, आ गई है टेस्टिंग की बारी। इसमें ऐसा लगाएंगे कुछ इस तरीके से, फिर यहाँ से सिंपल, ताकि ये निकले ना यहाँ से, ये ऐसे खींचेंगे तब तो निकले ना अच्छे से, ये सरवाइव कर जाए। कि आपको अगर गुस्सा आया और ये साउंड को पकड़ा और ये डाल दिया, ऐसा मत करना, नहीं तो आपकी एल लग जाएगा आपके साउंड। चल बैटरी निकाल। चलो अब ना एक बार इसको निकाल आता हूँ। निकाल निकाल निकाल। यही तो मैं देरी यही देख रहा था मैं कि कब टेस्टिंग कर रही है। कैसे अगर आप में से कोई अगर इतना ज्यादा जीनियस निकला कि आप कहोगे कि हम इसमें बैटरी नहीं, इसमें हम लगाएंगे वो क्या कहते हैं, वो जो पावर बैंक नहीं होता, वो फोन का चार्जर होता है, उसमें ना वो पिन होती है। वो पिन अगर वो जो केबल होता है उस केबल की वो जो उसमें पिन रखती है, वही पिन को हम इंस्टॉल कर दे, उसको जो डाटा और जो होता है उसको से नहीं समझाऊंगा। ये रहा। चलो गाइस मैं आपको बताता हूँ। कोई अगर जीनियस निकला और ये कहेगा कि हम इसमें इस पिन की जगह ऐसे लगा देंगे और फिर इसको ऐसे लगा देंगे यहाँ पर ऐसे कुछ तरीके से, और इसमें डायरेक्ट ही बोर्ड में लगा देंगे ना, तब ऐसा नहीं करना, नहीं तो आपको करंट भी रख सकता है, करंट भी रख सकता है। मेरे को लगा था मेरे को कई बार, बट अब ऐसा मत करना। आप बैटरी का यूज करना, अगर आपके पास ऐसी बैटरी है तो उसको खोल कर दो, वायर को ऐसे निकाल कर ऐसे लगा देना, उसके बाद उसको यहाँ पर ऐसे करके बज रहे गई, सुनो गई, बज रहे नहीं गई। हाँ ये बज रहे। तो अब हम इसकी टेस्टिंग 100% करने वाले हैं। ये ले, ये पकड़। चल अब उसको ना यहाँ पर ही बोर्ड है, अब इसको लगाए ऐसे, बाद में करा ऐसे। या उसको ऑफ कर दो, 2 मिनट के लिए ऑफ कर दे। ये लेके मेरा पकड़, मैं इसको ना अच्छे से लगा देता। अब देखो आपको जो ऐसे नहीं ऐसे लगा दिया। और अगर गैस आप अपने साउंड को ऐसे लेटा रहे हो तब उसको ध्यान रखना है कि उसको इस पोजीशन में रहता है, ये ऊपर और ये दोनों ऊपर के साइड रहने चाहिए, उस पोजीशन में रहता ना। के बाद इसको ऐसे करेंगे उसको, और ये ऑन हो चुका है। ब्लूटूथ मोड कर, ब्लूटूथ कनेक्ट। इसका पासवर्ड ये कनेक्ट हो गया नहीं हुआ होगा, नहीं हुआ। बस सिंपल मैं आपको यूट्यूब से गाना बजा कर कनेक्ट हो गया, अभी आपके सामने हुआ है। और ये फोन में फोकस कर, चलो फोन में फोकस करना। हेलो भाई, स्टार्ट कर दो भाई यूट्यूब। हेलो जी, अब इंस्टाग्राम ही चलाना है। ये स्टार्ट क्यों ना हो रहा है? ये बहुत बुरी है, ये खराब सिस्टम है भाई। दबा इंस्टा पे दबा लिए देखते हैं सामने, और ये इंस्टा खुल रहा है। यहाँ जाएंगे और यहाँ से गीत बजेंगे, अच्छा वाला, तो बुरा वाला सॉन्ग होता है, हिंदी सॉन्ग एकदम बढ़िया नहीं है क्या? ये रही, ये मस्त कहना बनता, कह दो ना, मैं शर्मा के कह दूंगी, मैंने भी दिल दिया, आँखों का मसला। ये गीत बेस्ट है ब्रो, मस्त है। अब ये अच्छे से चल रहा है, इसका फुल वॉल्यूम
अब इसका फुल एकदम मैक्सिमम में आपको दिखाता हूँ। देखो गाइस ये देखो फैन की आवाज आ रही है। आ रही है ना गाइस। आपको मैं दिखाऊंगी 2 मिनट इसको बजाकर दिखाना है। Olha, o Big Tiba põe o sonido, viu? Liga. मैं आपको लिख कर देता हूँ कि इसमें ये वाली दिक्कत नहीं आएगी। अब तो मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए जय हिंद जय हिंद जय हिंद भारत। जय भारत।